राजस्थान में आज से लेकर मानसून की अपडेट की बात करें तो 24 से 48 घंटों के भीतर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के आज से लेकर किन किन जिलों पर देखने को मिलेगा और अपने राजस्थान के जिलों में भारी बारिश की संभावनाएं बनेगी या फिर अपने मौसम लगातार आगामी दिन तक साफ देखने को मिलेगा। चलिए, इसकी बड़ी अपडेट है। राजस्थान पर आज से लेकर बादलों की आवागमन की स्थितियां जारी रह जाएगी क्योंकि अपने आज से लेकर राजस्थान पर एक नया सुपर साइक्लोन का प्रभाव एक्टिव हो चुका है, जिसके चलते अपने राजस्थान पर अत्यधिक भारी बारिश की संभावनाओं पर भी है जो अपडेट देखने को मिल रही है। वैसे राजस्थान के 24 से 48 घंटों के भीतर एक नया पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के पूर्वी से लेकर पश्चिमी भाग तक के जिलों पर देखने को मिलेगा। इसका प्रभाव राजस्थान के पूर्वी से लेकर पश्चिमी भाग तक, क्योंकि राजस्थान के जिलों पर इसके प्रभाव की गतिविधियां लगातार एक्टिव है और अपने पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव भी इन जिलों पर देखने को मिल रहा है। इसी के चलते अपने इनके बारे में एक एक करके जिलों के बारे में और पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव इन पर आगामी दिन तक किस प्रकार से रहेगा उनके बारे में भी अपडेट पर है जो देखने को मिलेगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं राजस्थान के जिलों की, जहां से लेकर आज से लेकर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव इन जिलों पर देखने को मिलेगा या फिर अपने आगामी दिन तक मौसम की गतिविधियां है जो शुष्क रहेगी। सबसे पहले बात करें राजस्थान के जिलों पर, जहां पर आज से लेकर बादलों की स्थितियों का प्रभाव बना रहेगा। राजस्थान के किन किन जिलों पर आज यानी कि बादल छाए रहेंगे, तो राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर समेत आज जिलों पर बादलों की स्थितियों का प्रभाव देखने को मिलेगा और पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के साथ साथ अपने मानसूनी परिवर्तन की भी अपडेट जिलों पर देखने को जरूर मिलेगी। पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के है जो अपने बीकानेर, जोधपुर समेत, इसके बाद में है जो अजमेर और इसके बाद में उदयपुर समेत इन जिलों पर भी आज से लेकर इनका प्रभाव की गतिविधियां है जो इन जिलों पर जारी रहेगी। उसके बाद में बात कर लेते हैं राजस्थान के जिलों पर, जहां से लेकर अपने हैं जो अजमेर पर, इसके बाद में चित्तौड़गढ़, उदयपुर समेत इन जिलों पर भी आज से लेकर राजस्थान के इन जिलों पर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव देखने को मिलेगा। इसके बाद में है जो अलवर पर, जयपुर पर, इसके बाद में कोटा पर, इन सभी जिलों पर कई पर छुटपुट से लेकर बादलों की स्थिति तो कई पर अत्यधिक भारी बारिश के साथ में जिलों पर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव है जो लगातार एक्टिविटी देखने को जरूर मिलेगी। राजस्थान पर बने लगातार सुपर साइक्लोन के प्रभाव की वजह से राजस्थान के जिलों में कहीं पर भारी बारिश तो कहीं पर छुटपुट बारिश की संभावना है जो देखने को मिल रही है। लगातार है जो पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के जिलों पर बनता नजर आ रहा है, जिसके चलते अपने कहीं पर भारी बारिश तो कहीं पर छुटपुट बारिश की संभावनाएं बन रही है। इसी के चलते अपने जोधपुर, इसके बाद में है जो उदयपुर, इन सभी जिलों पर आज से लेकर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव है जो लगातार बना हुआ है। राजस्थान पर है जो पश्चिमी विक्षोभ अब एक्टिव होते जा रहे हैं, उसका प्रभाव सीधे तौर पर राजस्थान के पूर्वी से लेकर पश्चिमी भाग तक के जिलों पर अत्यधिक देखने को मिल रहा है, जिसके चलते अपने मानसूनी परिवर्तन की भी अपडेट जिलों पर आज देखने को मिलेगी। राजस्थान पर जिस प्रकार की गतिविधियों में परिवर्तन देखने को मिलेगा, उसी प्रकार की राजस्थान में है जो अपने चुटपुट से लेकर भारी बारिश की संभावनाओं में और आगामी दिन तक परिवर्तन की संभावनाएं देखने को मिलेगी, जहां पर पश्चिमी विक्षोभ और अपने भारी बारिश के चलते राजस्थान पर है जो अपने बादलों की आवाजाही की स्थिति पर भी है जो प्रभाव देखने को मिलेगा। वैसे राजस्थान के जिलों की बात करें, जहां पर आज से लेकर बादलों की स्थितियों की बात की जाए, तो आज से लेकर राजस्थान के अंतर्गत बादल और अपने भारी बारिश की संभावना पर जिलों के किन किन जिलों पर आज भारी बारिश की संभावना रहेगी और अपने पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव भी इन जिलों पर देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इन जिलों पर अजमेर की, जहां पर अजमेर पर आज से लेकर है जो बीते दिन के बाद में इन जिलों पर ब्यावर, नागौर, डिडवाना और इसके बाद में है जो कुचामन, नागौर, टोंक समेत इन जिलों पर भी है जो पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव है जो देखने को जरूर मिलेगा। इन पर है जो अपने कहीं पर चुटपुट से लेकर तो कहीं पर भारी बारिश की संभावना इन पश्चिमी विक्षोभ के साथ में यहाँ पर मानसूनी एक्टिविटी देखने को जरूर मिलेगी। राजस्थान पर बीते दिन के बाद में लगातार भारी बारिश की संभावनाओं पर है जो राजस्थान के इन भरतपुर संभाग पर भी है जो मानसून देखने को मिलेगा और पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव इन जिलों पर आज से लेकर एक्टिविटी देखने को जरूर मिलेगी। इसके बाद में बात कर लेते हैं बीकानेर संभाग, जहाँ पर आज बीकानेर शुरू और इसके बाद में हनुमानगढ़, गंगानगर पर भी है जो अपने भारी बारिश की संभावनाएं राजस्थान के जिलों पर बनी हुई है। और इसके बाद में है जो बीकानेर पर भी बात करें तो बीकानेर पर और इसके बाद में बीकानेर के शुरू पर हनुमानगढ़, गंगानगर और इसके बाद में अलवर, दौसा, सीकर, झुंझुनू, कोटपुतली, बरोड़ा, खैरतल, तीजार पर और उसके बाद में है जो अपने जोधपुर के बारे में बात करें, जहाँ पर जोधपुर, बालोतरा, जैसलमेर और इसके बाद में जालोर, पाली, फलोदी, सिरोही पर भी है जो अपने मानसूनी परिवर्तन की अपडेट देखने को मिलेगी। कोटा,
और इसके बाद में बूंदी, झालावाड़, उदयपुर, बांसवाड़ा और इसके बाद में चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, सलुम्बर पर भी है जो अपने मौसम की गतिविधियां आज से लेकर एक्टिव देखने को मिलेगी। राजस्थान पर बीते दिन के बाद में लगातार पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव और अपने भारी बारिश की संभावनाओं के साथ में बने सुपर साइक्लोन की गतिविधियों के चलते राजस्थान के इन सभी जिलों पर है जो मौसम एक बार फिर से परिवर्तन देखने को मिल रहा है, तो कहीं पर है जो भारी बारिश की संभावना देखने को मिल रही है। राजस्थान पर है जो आगामी दिन तक अब आज से लेकर बात करें तो पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के पूर्वी से लेकर पश्चिमी भाग तक देखने को मिलेगा, जहां पर इन जिलों पर आज से लेकर भरतपुर पर, जयपुर पर, इसके बाद में जोधपुर पर, कोटा पर, उदयपुर पर, इन संभाग पर भारी बारिश की संभावना रहेगी। और अपने आज से लेकर जयपुर, जोधपुर, उदयपुर और इसके बाद में अपने भिलवाड़ा, डिडवाना समेत इन पर भी है जो अपने मानसून परिवर्तन देखने को जरूर मिलेगा। पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के जिलों पर लगातार एक्टिव देखने के चलते अपने राजस्थान पर कहीं पर चुटपुट से लेकर तो कहीं पर भारी बारिश के साथ में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव राजस्थान के जिलों पर एक्टिविटी देखने को जरूर मिलेगी। राजस्थान पर बने लगातार सुपर साइक्लोन की गतिविधियों पर और लगातार अपडेट आपको मिलती रहेगी, जहां पर आपको जानकारी समय पर दी जाएगी और भारी बारिश के बारे में और अपडेट रहेगी तो आपको सबसे पहले इस चैनल्स के माध्यम से अपडेट करा दी जाएगी। तो मिलता है अपने नई वीडियो के साथ में इसी प्रकार की नई अपडेट के साथ में। चैनल्स को सब्सक्राइब और वीडियो को आगामी दिन तक शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आपको जानकारी समय पर इस चैनल्स के माध्यम से मिल सकेगी। मिलते हैं अपने नई वीडियो के साथ में मौसम की नई अपडेट के साथ।